नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजन। मेरे तरफ से आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, ये जो आप वॉशिंग मशीन देख सकते हैं, इस वॉशिंग मशीन में कंज्यूमर का कंप्लेन है कि ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन में पानी ओवरफ्लो हो रहा है। वाटर जो है बहुत ज़्यादा ले रहा है और जो वॉश ये हो भी नहीं रहा है। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, इस वॉशिंग मशीन में कौन सी खराबी, कौन सी दिक्कत आ गया है, आज मैं आप लोगों के सामने फाइंड आउट करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों देखिए, जब एक वॉशिंग मशीन में पूरा ड्राम इसमें फिलअप हो जाता है, भर जाता है, फिर भी ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन वॉश नहीं लेता है और ना तो ये जो वॉशिंग मशीन है वो किसी तरह काम करने में सक्षम होता है। तो दोस्तों देखिए, ये जो 15 मिनट के किसी वॉशिंग मशीन में 15 मिनट के क्विक होता है और किसी में 10। आप चाहे तो इस मशीन में बढ़ा भी सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन में 10 मिनट दिया गया है, 10 मिनट ये कप का चला गया है। फिर भी देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन में ना तो ये कपड़ा वॉश होने का नाम है और ना ही इसमें कुछ हो रहा है। और देखिए, और जो बाकी का जो ड्रेन है, ड्रेन ऑटोमेटिकली ड्रेन छोड़ देता है और वाटर नीचे की तरफ ये आउट हो जाता है और मशीन में E4 आना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों देखिए, ये जो वॉशिंग मशीन है, इस वॉशिंग मशीन में जो मशीन में E4 आ रहा है और जो इसका ड्रम है, ड्रम फुल्ली लोडेड हो जाता है वाटर से। तो दोस्तों ये किस वजह से आ सकता है, आज मैं आप लोगों के सामने पूरा जानकारी दिखाऊंगा। और उम्मीद है कि अगर इस वीडियो को देखते हैं तो आप हायर की किसी मशीन में इस तरह के प्रॉब्लम आता है तो आप आसानी से उसे हैंडल कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर वीडियो को अच्छा लगता है तो आप दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें आपके सोशल साइट में और दोस्तों के साथ में। और जिन लोगों ने मेरे चैनल पर नए हैं, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मुझे सपोर्ट करिए और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। दोस्तों देखिए, जो कंज्यूमर का कपड़ा भी इसमें देखिए काफ़ी सारा है और जो इसका ड्रम है, ड्रम में बिल्कुल लोडेड है, फुल हो चुका है। तो दोस्तों देखिए, ये जो फुल्ली लोडेड हो जाता है तो ये क्यों नहीं ये काम कर रहा है। तो दोस्तों सबसे पहले इसे क्या करना है, ये जो पानी है, पानी को आप बाहर की तरफ निकलना पड़ेगा। आप चाहे तो इसे स्पिन में दे के आप इसे बाहर की तरफ निकाल सकते हैं। पर ये जो वॉश है, वॉश की जो लाइट है ब्लिंक हो रहा है पर इसमें कोई काम नहीं कर रहा है। तो दोस्तों इसे पानी को निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, स्पिन में जाना पड़ेगा। तो दोस्तों जो साइकिल का जो बटन है, साइकिल का बटन स्पिन में ला के इसे स्टार्ट देने से जो इसका पानी है, पानी देखिए, ये जो वाटर ड्रेन पाइप है, ड्रेन पाइप से बाहर की तरफ निकल कर आएगा और ये निकल भी रहा है। तो दोस्तों आपको ये कुछ टाइम वेट करना पड़ेगा ताकि ये जो ड्रम में पानी भरा हुआ है, इस पानी को बाहर की तरफ निकले, तो भी आप इसमें कुछ काम कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जो वॉशिंग मशीन में मसला आ गया है, प्रॉब्लम आ गई है, ये किस वजह से आ सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो पानी लगातार वॉशिंग मशीन में आ रहा है, इससे पंप मोटर में कोई ख़राबी नहीं है, वाटर इनलेट वाल्व मोटर में कोई ख़राबी नहीं है, यह तो तय हो गया है। तो दोस्तों एक हो सकता है ये जो PCB है, PCB में से जो पंप मोटर के लाइन है, लाइन ये भी सही है, दे रहा है। और इसमें आपको चेक करना पड़ेगा कि ये जो इसका प्रेशर स्विच है, वाटर लेवल प्रेशर स्विच है, ये वाटर लेवल प्रेशर सही है कि नहीं। अगर ये सही नहीं रहेगा तो जो वाटर लेवल है, वाटर लेवल किस तरह से आ रहा है और कितनी मात्रा में वाटर लेवल इसमें इनलेट हो रहा है, ये जो मशीन सेंस ना कर पाए तब भी आपको ये समस्या होगी। तो दोस्तों देखिए, जो वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन में हो सकता है जो वॉशिंग मशीन का प्रेशर स्विच है, जो वाटर लेवल स्विच है, वो ख़राब हो सकता है। और हो भी सकता है कि उसका जो पाइप है, पाइप भी लीकेज हो गया है या फिर उस जगह से क्रैक हो गया है, पंच हो गया है। इस वजह से जो वाटर की लेवल है, वाटर की लेवल मशीन में जा नहीं पा रहा है और उसे सेंस कर नहीं पा रहा है। सेंस ना करने के वजह से ये जो ड्रम है, ड्रम में लगातार पानी आ रहा है और जो ड्रम फुल्ली लोडेड हो जाता है। तो दोस्तों आइए एक एक करके देखते हैं इसमें क्या समस्या है। तो देखिए, सबसे पहले इसे जो टॉप है, टॉप को खोल लिया मैंने। खोल लेने के बाद ये जो देखिए इसका पाइप आप देख सकते हैं, काफ़ी अंधेरा है और अंधेरे में भी आपको थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। उम्मीद है कि आप इसे ध्यान से देखिए तो आपको ये पता चल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, ये जो पाइप है, जो वाटर लेवल के पाइप है, जो स्विच में जाता है, वाटर स्विच या फिर प्रेशर स्विच कहा जाता है, जो वाटर लेवल है, ये जो वाटर लेवल का स्विच है बिल्कुल ये खुला हुआ है। खुला हुआ होने के वजह से जो वाटर की लेवल है, वाटर की लेवल वो वॉशिंग मशीन में सेंस कर नहीं पा रहा है। सेंस ना करने के वजह से ये जो पानी है, पानी ये
ये पानी ये ग्रेजुअली आ रहा है और जो ड्राम है ड्राम बिल्कुल भर जाता है। तो दोस्तों जब ये जो वाटर की लेवल है लेवल ऑटोमेटिकली इसमें पंच ना कर पाए, एयर को प्रेशर स्विच में जा ना पाए, तो ये जो मशीन है मशीन वॉश में नहीं जाएगा और कोई भी काम नहीं कर पाएगा। तो ये जो पानी है पानी लगातार ड्रम में आने के वजह से ड्रम एक समय भर जाता है और जो सिस्टम है सिस्टम में फोर आना शुरू हो जाता है और ऑटोमेटिकली जो ड्रेन है ड्रेन पाइप से पानी आउटपुट हो जाता है। तो दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो वाटर लेवल की पाइप है पाइप को आप आसानी से सही जगह में आपको उसे इंसर्ट कर देना है, लगा देना है। लगा देने के बाद आपको जो ये समस्या है जो फुली लोडेड हो जाता है, ओवरफ्लो पानी होता है और मशीन में E4 आता है, ये जो सारी प्रॉब्लम ये जड़ से ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों उम्मीद है कि इस वीडियो को देख के काफ़ी जानकारी आप लोगों को पास मिला है। अगर वीडियो को अच्छा लगता है तो आप इस वीडियो को ज़रूर अपने दोस्तों के साथ आपके सोशल साइट में शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों मैंने इसमें जो पाइप है वॉशिंग मशीन के इनलेट वाल्व मैंने लगा दिया है। जो इसका प्रेशर स्विच है लेवल स्विच का जो पाइप है जो ड्रम में है उसे मैं अभी इंसर्ट कर दिया है। करने के बाद इस मशीन को चलाऊंगा, चलाने के बाद आपको इसमें रिजल्ट भी दिखाऊंगा। तो दोस्तों आइए देखते हैं इसका क्या कंडीशन में आया है। तो इसे देखिए लेवल पाइप लगाने के बाद वाटर लेवल पाइप लगाने के बाद देखिए जो सिस्टम है सिस्टम में जो वॉश रिंस अभी स्पिन में आ गया है और 1 मिनट का टाइम बचा हुआ है। 1 मिनट का टाइम अभी ये फिलअप हो जाएगा और मशीन ऑटोमेटिकली सिस्टम को बंद कर देगा। तो दोस्तों अगर इसी तरह के कोई प्रॉब्लम आपकी मशीन में आता है तो आप आसानी से खुद उसे ठीक कर सकते हैं और इस समस्या को समाधान भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको लोगों के पास कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट करके बताइए। अच्छा लगा तो दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद। सेफ्टी से काम करिए।